दोस्तों ये ट्रैक्टर जो आप देख रहे हैं खुला हुआ, इसमें इंजन से आवाज़ आ रही थी बहुत ज़्यादा। तो जब इसको खोला गया, टाइमिंग कवर से ही आवाज़ आ रही थी। जब इसको खोला गया तो इसमें आप देखेंगे इसकी कंडीशन, इसके बहुत ज़्यादा टूट चुके हैं। और आइडल गियर अगर आप देखेंगे तो ये घिस चुका है। इसके जो दांतें होते हैं, टीथ, वो उखड़ चुके हैं, घिस चुके हैं। अभी आपको हम दिखाते हैं। इसके कारण ये आवाज़ आ रही थी इसमें, ये देखें, तो यहाँ से आवाज़ आ रही थी।